बहुत दूर समय की सीमाओं से परे एक श्वेत बर्फीली धरती थी, हिमस्वर्ग। वहां बर्फ कभी नहीं पिघलती थी और पेड़ चांदी के जैसे चमकते थे। इसी स्वर्ग में रहता था एक रहस्यमय प्राणी, एक श्वेत शेर जिसकी त्वचा चांदनी से बनी थी और आंखों में सदियों का ज्ञान झलकता था। उसका नाम था अर्क-वन। लेकिन अर्क-वन अकेला नहीं था। उसके साथ थी एक नन्ही सी चमत्कारी बच्ची एलिना, जिसे उसने बर्फ के तूफान से बचाया था। तूफानों में पली चांदनी सी निखरी, हवा से भी हल्की मगर हिमालय सी ठहरी। अर्क-वन की दोस्त, अर्क-वन की दोस्त। वह बच्ची रोती थी, कांपती थी, मगर उसकी आंखों में आग थी। एक सवाल था, एक उद्देश्य। उसने देखा था अपने माता पिता को जलते हुए, एक दुष्ट राक्षस राजा क्रूरान की तलवारों के नीचे। एलिना एक खोया हुआ राजवंश थी, हिमराशि की अंतिम उत्तराधिकारी। अर्क-वन ने एलिना को सिर्फ जिंदा नहीं रखा, उसे ढाल बना दिया। उसे सिखाया बर्फ को शब्दों की तरह पढ़ना, हवा से बातें करना, अपने दर्द को शक्ति में बदलना। तूफानों में पली चांदनी सी निखरी, हवा से भी हल्की मगर हिमालय सी ठहरी। अर्क-वन की दोस्त, अर्क-वन की दोस्त। एलिना अब बच्ची नहीं रही थी, वह बन चुकी थी हिमराज्य की स्नो प्रिंसेस, जिसके चलने से बर्फ फूलों की तरह खिलने लगती थी और जिसके क्रोध से तूफान जन्म लेते थे। क्रूरान अब हिमस्वर्ग पर राज कर रहा था, अंधेरे, लालच और भय का शासन। लेकिन एक पूर्णिमा की रात, जब चांद पूरा था और हवाएं शांत, एलिना सफेद घोड़े पर सवार बर्फ के शेर अर्क-वन के साथ उसकी गुफा के दरवाजे पर थी। वह एक शेर की बेटी थी, एक तूफान की बहन, और अब बदला लेने आई थी। आंखों में सर्द क्रोध, हाथ में बर्फीली तलवार। एलिना ने क्रूरान से न सिर्फ अपना राज्य छीना, बल्कि हर उस आत्मा को मुक्ति दिलाई जिसे उसने डर में जकड़ा था। क्रूरान की मृत्यु के बाद हिमस्वर्ग ने राहत की सांस ली। बर्फ ने फिर से गीत गाना शुरू किया। एलिना अब एक रानी थी, मगर पहले से कहीं ज्यादा कोमल और कहीं ज्यादा शक्तिशाली। और अर्क-वन, वह अब भी उसके साथ था, एक दोस्त, एक गुरु, एक रक्षक। कहते हैं, जब भी कोई बच्ची ठंडी हवा में अपनी आंखें बंद करके कुछ मांगती है, दूर हिमस्वर्ग से एक सफेद शेर उसकी तरफ देखता है और मुस्कुराता है। अर्क-वन की दोस्त, बर्फ की रानी। सच्ची शक्ति दर्द से नहीं, क्षमा से आती है, और सच्चे शेर वही होते हैं जो दूसरों के डर को अपनी ढाल बना ले। अर्क-वन की दोस्त।